जरा इमेजिन करो आसमान से पानी नहीं पिघला हुआ लोहा बरस रहा हो। शायद तुम यकीन करो या ना करो पर एक प्लेनेट पर यह हकीकत है। इस दुनिया से 640 लाइट ईयर दूर एक प्लेनेट है वर्ष 26 पे। यहाँ गर्मी इतनी ज्यादा है कि आयरन मेल्ट होकर गैस बन जाता है। दिन में ये मोल्टेन आयरन हवा के साथ प्लेनेट की दूसरी साइड तक पहुँचता है और रात होते ही थोड़ा सा टेम्परेचर गिरता है तो वही आयरन वापस लिक्विड बनकर लिटरली आयरन रेन की तरह टपकने लगता है। सोचो वहाँ बारिश में भीगना मतलब जिंदा जल जाना। अब सोचो अगर प्लेनेट पर लोहे की बारिश होती है तो यूनिवर्स में और कितनी अजीब चीजें छुपी होंगी।